हेलो पेरेंट्स। बच्चों की खांसी पेरेंट्स के लिए बड़ी स्ट्रेसफुल प्रॉब्लम होती है, स्पेशली रात को। ऐसे केसेस में पेरेंट्स चाहते हैं कि ऐसी रेमेडी जो माइल्ड खांसी जुकाम में बच्चों को दी जा सके और इफेक्टिव और फायदेमंद भी हो। इसके लिए बेबी ऑर्गेनो का कंठप्राश सिरप एक अच्छा ट्राइड एंड टेस्टेड ऑप्शन है। इसमें नेचुरल इंग्रेडिएंट्स हैं जैसे पुष्कर मूल, कंटाकरी, अम्बा हल्दी एंड मुलेटी, जो कि बच्चों को सूदन करते हैं, उनके म्यूकस सिक्रीशंस को क्लियर करते हैं। सबसे अच्छी बात ये 100% आयुर्वेदिक एंड नॉन ड्राउजी फॉर्मूला है, तो इससे बच्चा स्लीपी और लेथार्जिक फील नहीं करता है। इसका टेस्ट भी बच्चों को पसंद आता है, इसलिए पेरेंट्स के लिए देना आसान हो जाता है। हमेशा एज के अकॉर्डिंग डोज दें और ये 2 साल से ऊपर बच्चों के लिए रिकमेंडेड है। अगर आपके बच्चे को खांसी काफी दिन से है या तेज बुखार है तो प्लीज अपने पीडियाट्रिशियन से कंसल्ट करें। थैंक यू सो मच।